आज काशी की हर गली हर घाट दीपों से जगमग हो रही है। गंगा की लहरों पर तैरते ये दीप सिर्फ दीप नहीं, यह हमारी श्रद्धा, भक्ति और विश्वास का प्रतीक है। देवताओं की स्वागत में सजी काशी आज स्वर्ग सी प्रतीत हो रही है। हे महादेव, आपकी कृपा से हमारे जीवन में भी ऐसा ही प्रकाश बना रहे, हर अंधकार मिट जाए और हर मन में भक्ति की ज्योति जलती रहे।